और दोस्तों क्या हाल है। मेरा नाम है सोनू और आप देख रहे हैं सोनू टाइम। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे सैमसंग गैलेक्सी A72 के बारे में। तो दोस्तों बने रहे मेरे चैनल पर। और अगर दोस्तों पहली बार मेरे चैनल पर आए हो तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। तो चलिए बिना कोई अब वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इसकी डिज़ाइनिंग की। तो दोस्तों अगर आप इसकी डिज़ाइन की तरफ देखते हो तो दोस्तों पीछे की तरफ आपको इसमें प्लास्टिक बैग देखने को मिल जाएगी और दोस्तों बीच में आपको मेटल फ्रेम आपको इसमें देखने को मिल जाएगी। और दोस्तों अगर बात करें इसके वेट की तो दोस्तों 203 ग्राम का इसका आपको वेट देखने को मिल जाएगा। दोस्तों अब बात करते हैं इसकी डिस्प्ले की। तो दोस्तों अगर आप इसकी डिस्प्ले की तरफ देखते हो तो दोस्तों आपको इसमें 6.7 इंच की एक काफ़ी बड़ी सी सुपर एमोलेड डिस्प्ले आपको इसमें देखने को मिल जाएगी। और साथ में आपको दोस्तों इसमें 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों आपको इसमें 800 निट्स की ब्राइटनेस आपको इसमें देखने को मिल जाएगी। और दोस्तों अब बात करते हैं इसके प्रोसेसर की। तो दोस्तों अगर आप इसके प्रोसेसर की तरफ देखते हो तो दोस्तों आपको इसमें स्नैपड्रैगन 720G का प्रोसेसर आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों ये 7nm टेक्नोलॉजी पर बेस है, तो ये भी दोस्तों काफ़ी अच्छी बात होने वाली है। और दोस्तों बात करते हैं इसकी रैम की। तो दोस्तों अगर आप इसकी रैम की तरफ देखते हो तो दोस्तों आपको इसमें 2 वेरिएंट देखने के लिए मिल जाएंगे। जो दोस्तों इसका पहला वेरिएंट है यानी कि सबसे नीचे का वेरिएंट वो दोस्तों 6GB और 128GB के साथ आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों बात करें इसका दूसरा वेरिएंट बड़े वाले वेरिएंट की तो दोस्तों वो आपको 8GB और 256GB की इंटरनल मेमोरी के साथ में आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों अब बात करते हैं इसकी कैमरे की। तो दोस्तों अगर आप इसके कैमरे की तरफ देखते हो तो दोस्तों आपको इसमें क्वाड कैम का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जो दोस्तों इसका मेन कैमरा है वो दोस्तों 64 मेगापिक्सल का एक वाइड कैमरा है। और दोस्तों अगर बात करें इसके दूसरे कैमरे की तो दोस्तों 8 मेगापिक्सल का आपको इसमें टेलीफोटो लेंस देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों अगर बात करें इसके तीसरे कैमरे की तो दोस्तों वो भी आपको इसमें 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों अगर बात करें इसके चौथे कैमरे की तो दोस्तों वो भी आपको इसमें 5 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। और साथ ही आप दोस्तों इससे वीडियो 4K वीडियो तक आपको इससे शूट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। और दोस्तों अगर बात करें इसके सेल्फी कैमरे की तो दोस्तों आपको इसमें 32 मेगापिक्सल की सेल्फी कैमरा आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। दोस्तों आप उससे भी 4K वीडियो तक रिकॉर्ड कर सकते हो। और दोस्तों आपको इसमें 3.5 का ऑडियो जैक भी देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों अगर बात करें इसकी फिंगरप्रिंट पोजीशन की तो दोस्तों आपको इसमें सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलती है, तो दोस्तों आपको इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों अब बात करते हैं इसकी बैटरी की। तो दोस्तों अगर आप इसकी बैटरी की तरफ देखते हो तो दोस्तों आपको इसमें 5000 mAh की बैटरी आपको इसमें देखने को मिल जाएगी। और साथ ही दोस्तों आपको इसमें 25 वोल्ट का फास्ट चार्जर सैमसंग की तरफ से आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों अगर बात करें इसकी कनेक्टिविटी की तो दोस्तों 5G के साथ आता है कनेक्टिविटी, तो सारी आपको इसमें देखने को मिल जाएगी। दोस्तों साथ ही आपको इसमें IP67 का सपोर्ट आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर आप इसे आधे घंटे तक फ़ोन को पानी वानी में रखते हो तो दोस्तों आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। और दोस्तों अब फाइनली बात करते हैं इसकी प्राइस की। तो दोस्तों अगर आप इसकी प्राइस की तरफ देखते हो तो दोस्तों ये सेट 35,000 के करीब इंडिया में आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों आप हमें कमेंट कर ज़रूर बताना कि ये एक वैल्यू फॉर मनी सेट होने वाला है या नहीं। तो दोस्तों इतने ही आज की वीडियो के लिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।